दोस्तों इस बंदे ने तो पूरी दुनिया हिला दी। दरअसल दोस्तों ये बंदा यूपी का रहने वाला है और कुछ गलत लोगों के संगत से ये बंदा बहुत नशा करने लगता है और ये घर में सबसे बड़ा रहता है और घर की अर्थव्यवस्था भी ठीक नहीं रहती है। तो इस बंदे की माँ कुछ पैसे इधर उधर से उधार लेकर और इस बंदे को बाहर भेज देती है कमाने के लिए और यह बंदा चला जाता है। लेकिन 2-4 महीने इस बंदे का मन नहीं लगता है क्योंकि वहाँ नशा पताई करने वाले लोग नहीं रहते हैं। तो ये भी बंदा धीरे धीरे सब नशा छोड़ देता है और यह इलेक्ट्रॉनिक का काम करता है और इसे इलेक्ट्रॉनिक के बारे में अच्छी नॉलेज हो जाती है और ये बंदा एक ऐसा चीज बनाता है जिसे देखकर पूरी दुनिया इसकी दीवानी हो जाती है। लेकिन उस चीज को देखने से पहले एक माँ अपने बेटे के लिए दुनिया से लड़ जाती है। तो आज इस प्यारी माँ के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना दोस्तों। और यह बंदा तो अड्डा का बल्ब बना देना देता है जिसे देखकर सभी लोग हैरान हो जाते हैं।